नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी प्रिय दोस्तों का हमारे YouTube चैनल सेक्स एजुकेशन में। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं गेंदे के फूलों से घरेलू एक नुस्खा, जिसे प्रयोग करके आप अपनी सूखी खांसी को रोक सकते हैं। दोस्तों, हमारे इस चैनल के ज़रिए हम आपको बताते हैं हमारे स्वास्थ्य से जुड़े हर एक रोगों के घरेलू नुस्खों द्वारा अपने घर बैठे ही कर सकते हैं आप हर एक बीमारी का इलाज। दोस्तों, हम समय समय पर आपको हमारी जानकारी आप तक पहुंचाते रहते हैं, जिसके द्वारा आप अपने शरीर के सभी रोगों को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारा YouTube चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे निवेदन है कि आप कृपया करके हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपको आसानी से प्राप्त हो सके और आप उसका पूरा फ़ायदा घर बैठे उठा सकते हैं। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं सूखी खांसी को हम घरेलू नुस्खों द्वारा कैसे सही कर सकते हैं। आपको इसके लिए चाहिए गेंदे के फूल। दोस्तों, गेंदों के फूलों से हम अपनी खांसी को रोक सकते हैं। आपके अगर सूखी खांसी है तो उसे हम कैसे सही कर सकते हैं। खांसी एक ऐसी समस्या है जो किसी भी समय हमें हो सकती है। आज हम इसका एक छोटा सा उपाय आपको बताने जा रहे हैं, जिसका प्रयोग करके आप अपनी खांसी की समस्या को दूर कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं हम कैसे गेंदे के फूलों से अपनी खांसी को दूर भगा सकते हैं। इसमें हमने क्या करना है और कौन कौन सी चीज़ें हमने इसमें इस्तेमाल करनी है। गेंदे के फूलों की इसमें अपने को ज़रूरत है। गेंदे के फूल हमें कहीं से भी मिल जाते हैं। इसके लिए हमें पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं होती। अगर हम फूल वाले से ख़रीद कर लाते हैं तो भी हमारा ज़्यादा पैसा खर्च नहीं होता, बस 5-10 रुपये में हमारा काम चल जाता है। इसे आप कहीं से भी खरीद सकते हैं। ये गेंदे के फूल हैं, आपको बगीचे में, पार्क में मिल सकते हैं। वैसे आजकल हर मंदिरों के आगे फूल वाले बैठते हैं, आप उनसे ये आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। तो आपने लेने हैं गेंदे के फूल और आपने लेनी है दही। ये जो दही है, आपने दही लेनी है। दही आप घर पर तैयार कर सकते हैं, हमें कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है। अगर घर पर नहीं बना सकते तो आजकल ये हमें हमारे आसपास की दुकानों पर भी आसानी से प्राप्त हो जाती है। आपने थोड़ी सी दही लेनी है और आपने लेनी है थोड़ी सी चीनी। ये भी हमें आसानी से प्राप्त हो जाती है। वैसे तो हर घर में इसका प्रयोग किया जाता है। अगर नहीं है तो आप परचून की दुकान से इसे प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, आपने ये 3 चीज़ें लेनी हैं: गेंदे के फूल, दही और चीनी। अब आपने क्या करना है, हम आपको बताते हैं। आपने इस सामान को कितनी मात्रा में लेना है, कितना प्रयोग करना है। दोस्तों, आपने गेंदे के फूलों की ये जो हरी हरी दिख रही है, ये डंडी आपने लेनी है। बाकी आप फूल की पत्तियों को एक साइड में निकाल दें, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप फूल को इस तरह से तोड़िए और आप ये फूल जो हैं ये एक तरफ आप निकाल दीजिए। अब इसके नीचे जो ये डंडी बची है, ये एक छोटा भाग है इसका, आप इसको लेना है और बाकी के आपने एक साइड में रख देने हैं। ऐसे आपने 8 या 10 फूलों के जो हैं वो लेने हैं। ये हमने निकाल के रखे हुए हैं एक साइड में। ये देखिए, हम आपको दिखा रहे हैं। ये नीचे का जो भाग है, पूरा फूल हमने यूज़ नहीं करना है। ये आप इस तरीके से 8-10 निकाल लीजिए। इनको अलग अलग करके आपने रख देनी है। आपने सिर्फ ये नीचे की हरी डंडी इस्तेमाल करनी है। आप कम से कम 8-10 फूलों की इस तरह से डंडी ले लेनी है और उन्हें किसी रगड़ने वाले बर्तन में आपने रगड़ लेनी है। दोस्तों, ये हमने साबुत रखी हुई है। ये साबुत आप अगर इनको थोड़ा सा पीस लेते हैं, किसी बर्तन में डाल के आप इस थोड़ा बारीक कर लें इनको,
पीस लें, रगड़ लें। और उसके अंदर आपने करीब 5 चम्मच ये 5 चम्मच जो है ये आपने दही ले लेनी है। और दोस्तों ये 20-25 ग्राम दही आपने इसमें डाल लेनी है। दही डालने के बाद में आपने इसमें 2 हल्की चम्मच चीनी, जैसे ये मैं हल्की चम्मच 2 चीनी ले रहा हूँ, 1 और ये 2। आपने अब ये चीनी इसमें मिला लेनी है। अब आपने इनको अच्छी तरह से मिला लेना है। आप इनको जब तक ये अच्छी तरह मिक्स ना हो जाए आप इनको मिलाते रहें। आप इसको अच्छी तरह से मिला लीजिए। जब ये अच्छी तरह से मिल जाती है तो आपने इसका सेवन करना है। आप इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए ताकि चीनी और दही और ये जो गेंदे हैं इनकी पूरी तरह से मिक्स हो जाए ये। अब ये दोस्तों खांसी के लिए दवा जो है वो तैयार है। आप दिन में 2 या 3 बार इसे ज़रूर सेवन करें। और आपने खासकर ध्यान रखना है, आप इसे लेने के बाद 1 घंटे तक कुछ भी नहीं खाना पीना है और आपने पानी भी नहीं पीना है। आप ठंडे पानी का बिल्कुल प्रयोग ना करें, यानी फ्रिज या बर्फ़ का ठंडा पानी आपने बिल्कुल भी नहीं पीना है। अगर हो सके तो आप घंटे बाद पानी को हल्का गर्म करके ही पिएं। आप इस नुस्खे को 2-3 दिन इस्तेमाल करके देखें, आपकी खांसी, सूखी खांसी जो है इससे बिल्कुल सही हो जाएगी और आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी। आपको जल्द ही खांसी से राहत मिलेगी। दोस्तों ये एक प्राकृतिक उपाय है, आप इसका सेवन ज़रूर करके देखें। आज के लिए इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया। दोस्तों हमारी जानकारी अच्छी लगे तो आप लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने यार दोस्तों को शेयर करें। और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए आप हमारा चैनल जो है वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और अगला वीडियो हम आपके बीच में लेकर के आएँ, तब तक हम लेते हैं आपसे इजाज़त। जय हिंद।